वही सब क्या बोलती पब्लिक। तो मेरे भाई आप सब कैसे, तो बहुत ही आपसे मिल रहे हैं। आज हम लोग गैरेज में आए हैं राजा का साइलेंसर का डिब्बी किलर बाहर निकालने के लिए। उसको वेल्डिंग करके काट लेंगे, काट के वहाँ से बाहर निकाल लेंगे। आप लोग को भी दिखाता हूँ मैं। आप लोग देख सकते हैं जैसे कि ये जो यहाँ पे है, तो इस डिब्बी किलर को हम लोग यहाँ से काट लेने वाले हैं। काटने के बाद देखते हैं साउंड कैसा आता है। तो ये तो मेरा बाइक था, तो ये राजा का बाइक है। तो आप लोग देख सकते हो कैसे इसने मॉडिफाई करवाया है इसको अपने बाइक को। तो पीछे का जो टेल है इसने चेंज करवा दिया, पीछे का टेल टाइट कर दिया इसने पीछे। और यहाँ पे इसने लगा है टैंक पैड, देख सकते हो अच्छा लग रहा। और यहाँ पे तो फ़ोन का माउंट लगा हुआ था। और सामने से जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसने मेरे चैनल का नाम भी यहाँ पे लगा लिया, 40 ब्लॉग, देख सकते हो आप लोग। और ये अपना फ्रेम स्लाइडर, तो तुम्हारा भाई भी इसे लेने वाला है बहुत जल्दी, जैसे कि। और देख पा रहे हो हम लोग दोनों के गाड़ी का सामने देख लो। तो ये हम लोगों ने यहाँ पे स्टिकरिंग करवाया हुआ है। तो फ्रंट दिख रहा है आप लोग को जो ग्रीन कलर का, ये हम लोग ने स्टिकरिंग करवाया यहाँ पे। तो राजा ने भी सेम यहाँ पे स्टिकरिंग करवा के रखा है, देख सकते हो। तो यहाँ पे साइड मिरर्स हम लोग ने लगवाया है यहाँ पे। तो राजा के गाड़ी में भी साइड मिरर्स लगवाया हुआ है। हमने पूरा देख लिया कि बाइक कैसा कुछ है। बाकी हम लोग जब डिब्बी किलर इसको काटने वाले हैं तो मैं दिखाता हूँ कैसे काट रहा है, कैसा साउंड आ रहा है, आप लोग को दिखा देते हैं अभी। चलिए मिलते हैं आगे। तो आप लोगों ने सुन लिया होगा कि स्टॉक साइलेंसर का साउंड कैसा आ रहा है। तो ये स्टॉक साइलेंसर का साउंड है। तो अब इसको काटने के बाद कैसा आता है मैं दिखा देता हूँ आप लोग को। तो मेरे भाइयों जैसा कि आप सब देख पा रहे हैं कि हम लोग अपना साइलेंसर का जो बैफेल था वो हम लोग ने रिमूव कर लिया बाहर। तो अभी क्या है उसको मैं उसका जो साउंड है आप लोग को सुना देता हूँ कैसा लग रहा है। आइए चलिए सुनते हैं पहले साउंड। अभी हम लोग सुनते हैं ज़रा साउंड। तो मेरे भाइयों आप सबने सुन लिया कि साउंड कैसा बाइक का दे रहा है। तो मैं सोच रहा था मैं भी करवा लूँ कि अभी मुझे ठीक नहीं लग रहा करवाना, तो इसलिए मैं कंफ्यूज हूँ, ठीक है, कि करवाऊँ कि नहीं करवाऊँ। तो इसलिए मैं सोच रहा हूँ बाद में करवाऊँ। तो राजा ने तो करवा लिया ये सब, तो हम भी सोच रहे हैं बाद में करवा लेंगे। ठीक, देखते हैं क्या होता है आगे करके। और साउंड कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट में बोल देना, ठीक है भाई। और लाइक वीडियो को ज़रूर करना। तो आज के वीडियो यहीं तक एंड करते हैं। टाटा बाय बाय, खुदा हाफिज़, राइट हार्ट राइट सेफ। तो भाई हम मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। आएगा नेक्स्ट ब्लॉग जल्दी, बहुत जल्दी। तो मिलते हैं आगे। तो सब लोग खुशी से रहिए, अच्छे से रहिए। टाटा बाय बाय। सब्सक्राइब करें इस लाल बटन को दबा के और घंटे का ऑप्शन दबाना ना भूलें लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए।